गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं काफ़ी दिनों के बाद एक वीडियो लेकर आई हूँ और आज की जो वीडियो है कोई इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो नहीं होने वाली है। आज की वीडियो शायद थोड़ी सी हेल्पफुल होने वाली है आप लोगों के लिए। जैसे कि अभी सर्दी का मौसम आ गया है और ऑलमोस्ट सभी को अभी कोल्ड हो रहा है। मुझे खुद हो गया है, आपको पता चल ही रहा होगा, मेरे आवाज़ से बहुत ज़्यादा चेंज हो गया है क्योंकि मुझे खुद कोल्ड हो गया है। और कुछ दिनों से मतलब 2-3 दिन से तो मेरे गले से आवाज़ ही नहीं निकल रहा था, बट अभी थोड़ा सा बेटर फील कर रही हूँ। नोज़ पूरा ब्लॉक हो रखा है और पता ही है कोल्ड होने से, नोज़ ब्लॉक होने से कितना ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। सच में मुझे तो बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। तो इसीलिए मैं आप लोगों के लिए कुछ होम रेमेडीज़ लेकर आई हूँ जिससे कि आप घर पर ट्राई कर सकते हैं कुछ चीज़ें, जिससे आपका कोल्ड थोड़ा सा कम हो सकता है, थोड़ा सा आपको बेटर फील हो सकता है। मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि आप डॉक्टर के पास बिना जाए ये सब चीज़ ट्राई करिए। एटलीस्ट आप 2-3 दिन तक ट्राई कर सकते हैं घर पर। अगर उसके बाद भी कम नहीं होता है तो फिर आप डॉक्टर के पास ज़रूर जाए। और या फिर आपको ज़्यादा कोल्ड है तो आप डायरेक्ट डॉक्टर के पास ही जाए, ये सब बाद में ट्राई कीजिए। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ 2-3 घरेलू नुस्खे जिससे आप बहुत ज़्यादा बेटर फील करने वाले हैं, क्योंकि मैंने खुद ट्राई किया है। मैं बहुत सालों से ये सब ट्राई करती हूँ। जब भी मुझे कोल्ड होता है, जिसको भी होता है मेरे घर पर, हम लोग यही सब ट्राई करते हैं। ये सब घरेलू नुस्खे जो है बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, बहुत ज़्यादा। तो सबसे पहले तो मैं आपको काढ़ा की रेसिपी दिखाती हूँ सबसे पहले। और इस कोविड के आई मीन इसको जो जो चल रहा है ये कोविड पेंडेमिक, तो इस सीजन में तो आपको एटलीस्ट 2 बार दिन में या फिर एटलीस्ट एक बार तो काढ़ा पीना ही चाहिए। बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है ये हमारे बॉडी के लिए। ये काढ़ा जो है हमारे बॉडी को अंदर से वार्म रखता है, जिससे कि कोविड के होने के चांसेस थोड़ा बहुत कम रहते हैं। ऐसा नहीं बोलूँगी कि नहीं होते, ऑफ कोर्स होते हैं, बट तो बहुत ज़्यादा कम। मतलब जैसे कि बॉडी अंदर से वार्म रहता है तो थोड़ा सा हेल्प करता है, कोविड नहीं होने का थोड़ा सा चांसेस रहता है। तो आपको जरूर लेना चाहिए ये काढ़ा। और इस कोविड के लिए आप क्या बोलते हैं उसको, हीट भी लीजिए, सॉरी गर्म पानी का ही भाप लीजिए, उससे भी ज़्यादा हेल्प होता है। और भाप आप सिर्फ कोविड के लिए नहीं, आपको जब कोल्ड हो आप तब भी ले सकते हैं। जो नुस्खे हैं, सेकेंड नुस्खा जो है वो आप 1-2 इंच का अदरक का टुकड़ा ले लीजिए और जो ग्रेटर आता है आप उसमें ग्रेट कर लीजिए, या फिर जो कूटने वाला आता है उसमें डाल के अच्छे से कूट के हमें मतलब मोटिव हमारा यही है कि हमें अदरक का जूस निकालना है। तो आप अब अदरक का जूस निकाल लीजिए। उसके बाद एक कप या फिर एक बाउल में डाल के एक आधा चम्मच हनी मिला लीजिए और उसको पी लीजिए। इससे भी बहुत ज़्यादा हेल्प होता है। अगर आप ऐसे नहीं पी सकते ये, तो फिर आप जब चाय पीते हैं, चाय में बहुत अच्छे से अदरक, फिर ब्लैक पेपर, उसके बाद तुलसी पत्ता, ये सब अच्छे से डालकर उबाल के चाय को पीजिए। इससे भी हेल्प होता है। मैं खुद ऐसा चाय पीती हूँ हर वक्त जब भी पीती हूँ, तो ये सब भी बहुत ज़्यादा हेल्प होता है। और आप और एक चीज़ कर सकते हैं जो है, सुबह उठकर 3-4 तुलसी के पत्ते लेकर उसको धोकर सिर्फ खाली खाली खा लीजिए। ये भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और काढ़ा तो आपको पीना ही है अगर आपको कोल्ड है। ये सबसे ज़्यादा हेल्पफुल चीज़ है, मैं सच बताती हूँ। मैं खुद काढ़ा पी के मुझे इतना ज़्यादा बेटर फील कर रहा है। और जब भी मुझे कोल्ड होता है या फिर मेरे घर में किसी को भी कोल्ड होता है तो हम लोग तो डॉक्टर के पास जाते ही नहीं, ये बोल सकते ये एटलीस्ट 3-4-5 दिनों में तो ये ठीक हो ही जाता है। ज़्यादातर तो 2-3 दिन में ही ठीक हो जाता है। अगर बहुत ज़्यादा होता है तो 5-6 दिन में ठीक होता है, बट बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो आप काढ़ा की रेसिपी देख लीजिए, बाकी सारे वीडियो देख लीजिए और देख के ज़रूर बताइए आपको कैसी लगी वीडियो। और अगर आपको ये हेल्प होता है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जैसे कि सामने क्रिसमस आ रहा है तो बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं लाने वाली हूँ। बहुत कुछ मैंने ख़रीदा है जिसका मैं क्रिसमस का पूरा डेकोरेशन बहुत कुछ करने वाली हूँ। तो सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को, तो आपको सारी नोटिफिकेशन मिल जाएगी मेरी चैनल की। तो चलिए चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।